हेलो गाइस, वेलकम टू माय अनदर ब्लॉग। आज मैं आपके सामने खाने लगी हूँ चिकन शवारमा। जैसे आप देख रहे हैं कि बहुत ही यमी और टेम्पटिंग लग रहा है। ये बहुत ही मज़ेदार, मैंने ये बाज़ार से मंगवाया है, बहुत ही यमी है। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा वीडियो को।